हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू व्हाट आई ऑर्डर वर्सेस व्हाट आई गॉट। तो मैंने मंगाया है मिंत्रा से अनारकली कुर्ता। तो चलो ओपन करके देखते हैं। सो वाओ, जैसे इमेज में दिखाया गया था वैसे ही आया है। ये मैंने टील ब्लू कलर में परचेज़ किया है एंड पूरे कुर्ते में आपको गोल्डन प्रिंट मिल जाएगा और साथ ही पीछे डोरी भी मिल जाएगी बांधने के लिए लटकन के साथ एंड शॉर्ट स्लीव्स मिल जाएगी। कुर्ता की लेंथ काफ़ी लॉन्ग मिल जाएगी एंड फ्लेयर भी अच्छा प्रोवाइड किया है। छोटे मोटे ओकेशंस फेस्टिवल के हिसाब से अच्छा पीस है। सो दिस इज़ द कुर्ता। बहुत ही प्यारा कुर्ता है। इफ़ यू लाइक द वीडियो देन फॉलो फॉर मोर सच शॉर्ट्स।